अगर तुम लोग भी अपने सीख को रोकते हैं तो आज के बाद नहीं रोकोगे, क्योंकि तुम लोगों को पता नहीं है कितना खतरनाक है। तो देखो, जब भी हमारे नाक में कुछ धूल मिट्टी चला जाता है और जैसे कि जर्म्स, तो इन जर्म्स और धूल मिट्टी को निकालने के लिए हमें सीख आता है। पर कुछ लोग इस सीख को रोक देते हैं और ये सीख लगभग 107 किलोमीटर पर आवर की स्पीड में आता है, जिससे जब भी हम रोकते हैं तो यह सीख हमारे गले में ही फंस जाता है, जिसके कारण गले में छेद होना और कान के पर्दे फटना और बहुत कुछ हो सकता है, और जिससे हम मर भी सकते हैं शायद। और कुछ भी अगर नॉलेज मिला तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत